सबसे ज़्यादा सोने वाले जानवर। पाँचवें नंबर पे आता है लायन, जो कि दिन में 20 घंटे सोता है। चौथे नंबर पे आता है स्लॉथ, जो कि 18 से 20 घंटे सोता है। फिर आती है तीसरे नंबर पे कैट, जो कि दिन में 16 घंटे सोती है, लेकिन हमने आसपास अपने घर में इसे 6 घंटे से ज़्यादा सोते नहीं देखा। दूसरे नंबर पे ब्राउन बैट, जो कि 20 घंटे सोते हैं और ये उल्टा लटक के सोते हैं। और पहले नंबर पे जो कि 22 घंटे सोता है वो है कोआला। कमेंट करें जिसे कुंभकर्ण की नींद पसंद